मोदी जी 17 तारीख को चुनाव हो गए, ये चुनाव से हमें क्या फायदा भाई? पेट्रोल के दाम कम हुए कि नहीं हुए? हाँ मोदी जी, पेट्रोल के दाम तो सही में कम हो गए, 2 रुपया लीटर मिल रहा। डीजल के दाम कम हुए कि नहीं हुए? हाँ मोदी जी, डीजल के भी दाम कम हो गए, डीजल तो मिल रहा फ्री में। आपके जेब में थोड़ा बहुत पैसा बचने लगा कि नहीं बचने लगा? हाँ मोदी जी, हमारी जेब में तो बहुत पैसा बचने लगो, जेब फटी फटी फिर रही।